एक छोटी सी बिल्ली का नाम था मिन्नी। वह हमेशा खेलती रहती थी, लेकिन एक दिन उसने देखा कि उसके दोस्त चिड़िया के घोंसले से एक बच्चा नीचे गिर गया है। मिन्नी तुरंत दौड़ी और अपने मुलायम पंजों से उसे पकड़ लिया। फिर धीरे धीरे उसे वापस घोंसले तक पहुंचा दिया। चिड़िया ने खुशी से चहचहाकर धन्यवाद कहा। मिन्नी की आंखों में चमक थी, क्योंकि उसने किसी की मदद की थी। उस दिन से मिन्नी जंगल की हीरो बन गई। सब जानवर उसे प्यार करने लगे और मिन्नी ने सीखा कि सच्ची खुशी दूसरों की मदद में है।